आज क्या है? आज टीचर डे है। अच्छा तो एक सवाल बताओ। तू क्या सब हमेशा आप हमसे सवाल पूछते हैं, आज हम आपसे सवाल पूछेंगे। अच्छा ठीक है, चलो पूछो। अच्छा आप ये बताइए, वो कौन सी चिड़िया है जो उड़ नहीं सकती? क्यों? क्या हुई? अरे बेटा मुझे नहीं पता, आप ही बता दो। चलो जी, आपको इतना नहीं पता, हमारी वो चिड़िया नहीं उड़ सकती। आयो याद बाप। आला ना।